हिमाचल प्रदेश अरुणाचल चीफ मिनिस्टर ये रिपोर्ट तो एक्सपोज कर रहा है पश्चिम बंगाल में भी हाउ मच क्राइम्स अगेंस्ट वेमेन टॉलरेटिंग तो आपने तो जाने कि कथुआ में जो कांड हुआ था इट वॉज गर्ल आसिफा अब ये क्राइम्स कौन कमिट किए थे नाउ शी बिलोंग टू बकरवाल कम्युनिटी तो जम्मू के कुछ लोग थे जो नहीं चाह रहे थे कि वो बकरवाल कम्युनिटी वहां पे रहे तो बकरवाल कम्युनिटी को भगाने के लिए दिस अपेरेंटली वॉज प्लांटेड तो आपनी एक टू तो आप मौने रखबे नाउ पीपलिएशन जो पेट्रिएटस थे आसिफा बीबी के जो आठ साल की बच्ची का जिसका रेप हुआ था वो लोग भारतीय जनता पार्टी वो रेपिस को सपोर्ट की और जो जम्मू में जो लॉयर्स थे वो रेपिस का केस को लेकर दे फोट फॉर द रेप अभी यह आपने देखा है कि जो गुजरात में जो दंगे हुए थे और वहां पे हम देख रहे हैं कि जब वो रेपिस्ट की रिहाई हुई जेल से उनको माला चढ़ाई गई लड्डू खिलाया गया और वो सब भारतीय जनता पार्टी के मेंबर्स हैं अभी तो जाने उथरस हाथरस तो इन सब में भारतीय जनता पार्टी का हाथ है संदेश खाली में तृणमूल कांग्रेस का हाथ है तो डूटो ही पार्टी दुर्नीतिकोर चिन्ह पार्टी आर वेरी वायलेंट अगेंस्ट विमेन नाउ वी हैव द कैंडिडेट्स टू फाइट द लोकसभा इलेक्शन सो आई एम गोइंग टू रीड आउट सम पॉइंट्स दैट इन केस वी आर इलेक्टेड what safety measures we are going to incorporate to ensure that there is safety and security of our women in west bengal prathame jo mp ka jo fund hota hai तो एक significant amount जो एमपी का फंड होता है वो allocate होएगा अगर हम लोग elect होएंगे इस election में 2024 में महिला आत्मर, आत्मर जातक केंद्र तो यहाँ पे अलॉट होगा और ये केंद्र देखेंगे कि औरतों की जो महिलाओं के विकास के लिए उनकी सुरक्षा के लिए क्या क्या नीतियां हम लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं तो ये जो महिला आत्मरक्षा समिति की जो यूनिट्स होंगी वो विभिन्न विभिन्न छात्रों में जो है स्टैब्लिश करी जाएंगी देश इन वेरियस एरियाज देखते हैं जो हिंसा देखते हैं तो हिंसा के जो घटनाएं हम देख रहे हैं संदेश घाली अभी घटा है बहुत ही भयानक केस है तो ये जो संस्थाएं है देखेंगी एंड वी विल इंश्योर दैट द केसेस द वायलेंस अगेंस्ट वेमेनोर दीज डू नॉट है निर्भया फंड्स के आपने देखा होगा दीज आर वेरी अंडर यूटिलाइज्ड फंड्स निर्भया फंड्स यू लुक एट द यूसेज अभी भारत जनता पार्टी की बोलते हैं कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ कौन सी बेटी बची जा रही है जब आप उनाव का केस देख लीजिए आप हाथरस का केस देख लीजिए आप मणिपुर का देख लीजिए मणिपुर में अभी तक

एक और चीज है कि मैंने तो बता दिया पहले कि एमपी रिसोर्सेस में ये होंगे फिर हो ये जितने भी चैलेंजेस होती हैं औरतों के प्रति वी वी आर गोइंग टू स्टडी दिस एंड इंश्योर दैट दे डोंट फेस दिस चैलेंजेस नो ये क्या क्या जिम्मेदारी होगी महिला आत्मरक्षा समिति की ऑफरिंग लीगल काउंसिल टू वन फेसिंग डोमेस्टिक और सेक्शुअल वायलेंस कंडक्टिंग फ्रीक्वेंट वर्कशॉप एंड प्रोग्राम वेल प्रोवाइडिंग हेल्पलाइन टू combat Domestic violence, establishing trauma care units for all survivors, providing training in martial arts and other self defense techniques, combating child marriage and dowry through the efforts of the Mahila Atma Raksha family, Samiti, taking decisive actions against trafficking through the efforts of the Mahila Atma Raksha Samiti.

कि महिलाओं पे जो गो गोकोलॉजिकल इश्यूज होती हैं पेरी मेनोपोज मेनोपोज गायनोकोलॉजिकल इशूज देख लीजिए मोमेंट अ गर्ल कम्स इनटू प्यूबर्टी शी हैज टू फेस प्यूबर्टी चैलेंजेस लेकिन ये जो महिलाओं के जो चैलेंजेस होते हैं इट इज नॉट रियली डिस्कस एंड यू नो दीपी शो देट वी डिस्कस वेमेंस हेल्थ तो ये ईयर राउंड एक्टिव हेल्थ सेंटर बनाया जाएगा पर्टिकुलरली रिलेटिंग टू मटर्निटी रिलेटेड नीड्स इंस्टॉलिंग सैनिटरी पैड वेंडिंग मशीन द भारत जनता पार्टी थिंक्स इज अ लग्जरी आपने तो देखा है जीएसटी इट इज नॉट अ लग्जरी विलेजेस में आपने देखा है जो मेंस्ट्रुएटिंग वुमेन जिनके पास एक्सेस नहीं है सैनिटरी पैड का ओपन फील्ड्स में होती हैं दे यूज ग्रास when the, my sisters are using grass for menstruation, unco uti hojata, urinary tract infection ho jata hai. so this is not a luxury, it is a necessity that we provide free sanitary pads wherever we can. Uh, installing uh, sanitary pads, vending machines in all neighborhoods and distributing pads to every household, pr promoting the use of environmental friendly modes.

जो डिस्पोज करा जाता है मेंस्ट्रुअल पैड्स सो नाउ स्टडीज हैव फाउंड दैट यू नो इट हैज सर्टेन मटेरियल व्हिच इज नॉट बायोडिग्रेडेबल बट मेंस्ट्रुअल कप्स इज समथिंग दैट इज सस्टेनेबल एंड इट इज आल्सो मेड ऑफ बायोडिग्रेडेबल मटेरियल तो ये हम लोग को एजुकेट करना होगा टू विमेन एंड व्हाट आर पार्टी इज गोइंग टू डू दैट वी आर गोइंग टू यूज सस्टेनेबल मोड्स ऑफ डिस्पोजिंग ऑफ मेंस्ट्रुअल हाइजीन प्रोडक्ट्स फिर यहाँ फीमेल एजुकेशन सेंटर्स जो हैं टू प्रोट लिटरेसी एंड एमपावर बेसिक साइंटिफिक नॉलेज टू द द सीपीएम ओनली पॉलिटिकल पार्टी जो रिलीजन और पॉलिटिक्स को मिक्स नहीं करती अगर आप विश्वास करते हैं जिस जिस भी धर्म में विश्वास करते हैं वी डू नॉट पुट इट आउट इन द पब्लिक डोमेन वी डू नॉट वेयर आर रिलीजन ऑन आर स्किल्स एक नीति होता है एक प्रोग्रेसिव थॉट होता है उसको हम लोग इनकरेज करेंगे संस्कृति के जो सेंटर्स होते हैं उसमें वी विल प्रमोट यू नो कल्चरल प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइजिंग स्पोर्ट्स एक्टिविटीज फॉर वेमेन And offering support to individuals from marginalized gender identities, jo LGBTQIA communities hoti hain aur jo marginalized communities hoti hain, unko bhi support den. So I'll give over the mic to Manakshya. Sonamuni to do ache. Dharamer, dum bandhu bandhe ke upate ora katch kuchche. Chhatto jibodar mudde theke katch kore chhe. Akono सबसे पहले जो भारत का संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती पर मेरे तरफ से और मैं सीपीआई पार्टी की तरफ से कोटि कोटि नमन करती हूँ। साथ में जो बंगाली वर्ष है, सभी बंगलवासी को मेरे तरफ से शुभकामनाएं ये जो मीनाक्षी दीदी दीपिता दीदी ने ये लोग बताए महिला के ऊपर जो हो रहे हैं अत्याचार बहुत सारे महिला के ऊपर जो अत्याचार हो रहे हैं सिर्फ एक बड़े महिला के ऊपर नहीं हो रहे हैं भ्रूण से लेकर जब वो पेट में रहती है उस टाइम से उसके ऊपर अत्याचार शुरू हो जाता है और ये शुरू होते होते हर जगह में हम लोग देखते हैं जब छोटे उम्र में स्कूल जाती है वहां से जब माध्यमिक में जाती है ऐसे कर करके उसके ऊपर बहुत सारा अत्याचार होती है एकदम विदिथा तो अवस्था तक ये सब तो अलग से बोलने की जरूरत ने, ने बोल ही दिए है मैंने जो काम किया है या तो हम लोग बांधवान एरिया में जो हम लोग काम किया है मैंने काम किया है एक महिला का जो सबसे ज्यादा जो शारीरिक परिवर्तन होता है वो होता है किशोरी अवस्था में शारीरिक चेंज होने के साथ साथ उसका मेंटली में भी बहुत सारे चेंजेस आते हैं तो मैंने जब बहुत सारे सोशल इश्यूज पर काम किया तो इसमें भी जो मेरे को लगा कि जो सबसे ज्यादा काम करना चाहिए वो है किशोरी बालिका के ऊपर जो चेंजेस आता है उसका शारीरिक एवं मानसिक में वो उसका जो एज होता है टेन टेन से ट्वेंटी तक जो हम लोग बोलते बार बार जो जिक्र कर रहे हैं सेनिटरी पेड का जो जब एक किशोरी बालिका का जो मासिक धर्म होता है उस टाइम जो साफ सफाई का जो ध्यान रखना पड़ता है खास करके देखा जाता है एकदम ग्रामीण इलाके में इसके बारे में बहुत ही कम अवेयरनेस है आ, अभी तो बहुत सारे स्कूल में कहा जाता है कि सेनिटरी नेपकिन दिया जाता है पर ऐसे नहीं है अभी जो हम लोग का जो पश्चिम बंगला का अगर बात करें अभी टीएमसी सत्ता में है वो बोलते हैं कि स्कूल में बहुत अच्छा से ध्यान रखा जाता है लेकिन बिल्कुल ऐसे नहीं है इसीलिए हमने इस पर ज्यादा फोकस किया इसमें इसलिए काम करना चाहिए जब किशोरी बालिका जब सबसे पहले जब इस अवस्था में आती है तो वो बहुत ज्यादा डर जाती है उसका मेंटली में उसका असर पड़ता है इसलिए इसमें ज्यादा अवेयरनेस का काम करना चाहिए और ये जो साफ सफाई इस टाइम होता है जो अगर साफ सफाई पर ध्यान नहीं दिया जा, जाए इसमें जो बीमारी होती है वो बहुत ही खतरनाक है और इस टाइम जो किशोरी बालिका है वो अपने जो फ्रेंड्स या अपने पेरेंट्स को भी ज्यादातर शेयर नहीं कर सकते हैं थोड़ा सा उसमें घबराहट या उसको शर्म लगता है जो बोल नहीं पाती है इसीलिए हमने इस पर काम किया और इसमें बहुत ज्यादा अवेयरनेस की जरूरत है मैं और एक चीज बात करना चाहूंगी हम लोग जब महिला के ऊपर जो हम लोग बात कर रहे हैं कि हम लोग महिला के लिए जो हम लोग संसद में खड़े हैं जीतने के बाद हम लोग क्या कर सकते हैं या क्या बात करना चाहिए ये जो हम लोग देख रहे हैं पश्चिम बंगला या मणिपुर जैसे घटना ये एक एकदम सा उदाहरण है ये जो संदेश खाली या मणिपुर में हो रहा है ये एकदम उदाहरण है बाकी बहुत सारे जगह में ऐसा घटनाएं घट गट रही है और संदेश खाली में जो घटना घटी ये एक तो एकदम से प्री प्लानिंग टाइप का था दो दो 2011 से सत्ता में जब पीएमसी आए पहले तो नहीं हुआ था उसके 2013 में जब ओलोंग विधानसभा में जीता उसके बाद से ओलोंग चालू किया अत्याचार करना यहाँ जो संदेश खाली में जो घटना हुआ उसमें भी आप लोग गौर कीजिएगा लेकिन उसमें एससी ज्यादा है और जो मणिपुर में हुआ उसमें भी ओलोंग एस है संविधान में तो एस सी एस के लिए जो एस सी एस टी अत्याचार निवारण अधिनियम बनाया गया है जो 1989 में और पूरा भारत देश में लागू हुआ 1990 में लेकिन ये कहाँ है आज हमारा यही क्वेश्चन है जब संविधान में इसका प्रावधान है तो ये कहाँ है एस सी के साथ ज्यादातर हो रहा है क्योंकि एस सी ज्यादातर जंगल एरिया यानी कि ग्रामीण इलाके में रहते हैं उसमें अवेयरनेस की कमी तो है ही लेकिन सरकार का भी कोई नजर नहीं है जो उसमें शोषण करना चाहे कर रहे हैं हर दिन हर साल उसमें जो डेटा बढ़ रहा है दो से तीन परसेंट उसका डेटा बढ़ रहा है कम नहीं हो रहा है हम लोग जो मणिपुर में देखे हम लोग का सेंट्रल में बैठी हुई है द्रौपदी मुर्मू जो राष्ट्रपति है और हम लोग का जो पश्चिम बंगला में है ममता बनर्जी वो भी एक महिला है लेकिन किसी ने इसके बारे में कुछ नहीं बोले जो संदेश संदेशकाली में हुआ उसमें भी चुप रही जो सेंट्रल में हुआ द्रौपदी मुर्मू भी उसके बारे में कुछ नहीं बोले क्योंकि ये सरकार जो है जो महिला के ऊपर जो अत्याचार हो रहे हैं एकदम शुरू से लेकर हम सिर्फ नहीं बोल रहे जो संदेश काली में हुआ जो मणिपुर में हुआ उसके बारे में सिर्फ हम नहीं बोल रहे हैं जो एकदम शुरुआत से हो रहा है लेकिन इस पर कुछ भी ध्यान नहीं है वो लोग अपना लूटपाट कर रहे खा रहे रह रहे लेकिन हम लोग जो बामप्रम जो हम लोग मनोनीत महिला अभी जो हम लोग एमपी के लिए हम लोग लड़ रहे हैं हम लोग का जो लड़ाई है सबसे ज्यादा हम लोग का फोकस है महिला के ऊपर क्योंकि महिला जो है हम लोग माँ बोलते हैं उसको इज्जत से सब लोग माँ बोलते हैं हर दुख सुख में हम लोग माँ का ही याद करते हैं लेकिन आज माँ के साथ ही इतना अत्याचार हो रहा है सबसे ज्यादा देश में अत्याचार हो रहा है भारत में एक माँ के साथ एक महिला के साथ एक बेटी के साथ हम लोग इसके लिए लड़ाई कर रहे हैं महिला की आत्मा सम्मान की रक्षा के लिए दीदी लोग ने बताया हम लोग बहुत कुछ सोचे हैं बहुत सारा प्लानिंग बनाए हैं आगे हम लोग लड़ेंगे ये जो हम लोग देख रहे हैं हम लोग का पश्चिम बंगला में सौ दिन का रो, रोजगार तो कुछ है ही नहीं कोई नौकरी के लिए नियोग नहीं है केंद्र में भी नहीं है लड़के बाहर जा रहे हैं साउथ में जा रहे हैं ओ लोग काम करने लेकिन एकदम से जो लड़की लोग पढ़ के ओ लोग अगर बाहर नहीं जा पा रहे हैं तो एकदम ओ लोग घर में चुपचाप बैठ रहे हैं पढ़ लिख के बेरोजगार है अगर कोई थोड़ा सा साहस जुटा के बाहर जा रहे हैं तो आप सोच सकते हैं कि उस महिला के साथ बाहर में उसको क्या क्या फेस करना पड़ता है जो अपना जो घर में जब वो सुरक्षित नहीं है तो अदर स्टेट में जाके उसको क्या क्या फेस करना पड़ता है हम लोगों का लड़ाई जो है इसके लिए है महिला को आत्मा आत्मा सम्मान महिला को सशक्त बनाने के लिए जो जो हम लोग कदम उठाएंगे हम लोग बोल चुके हैं और मैं अपना बात यहीं पर मैं विराम देती हूँ सब पधारने वाले अच्छा सैमुली प्रधान उन्हीं बोल चाहें सब कुछ नमस्कार नमस्कार सुन बोल चुके আজকে আমাদের যা আলোচনা আমাদের নেত্রী মীনাক্ষী বলেছেন এবং দীপসিতা ধর উনি বিস্তারিত আমাদের আগামী দিনের সংসদ হিসাবে আমরা কি করতে পারি উনি রেখেছেন এবং আমাদের আরো দুজন প্রার্থী ওনারা বলেছেন আমি বোলপুর লোকসভা কেন্দ্রের প্রার্থী হিসাবে এই কটা দিনে প্রচারের মধ্য দিয়ে আমার যা অভিজ্ঞতা যেটা মানুষ চাইছে এবং আমাদের যেটা বলা নিজের হক নিজের ধকে আমাদের করে নিতে হবে এবং মানুষের অভিজ্ঞতার মধ্য দিয়ে যে আমরা যারা মেয়েরা গোটা ভারতবর্ষ এবং রাজ্যে এবং একদম গ্রাম স্তরে নেমে কাজের মধ্যে আছি লড়াই সংগ্রামের মধ্যে আছি সেখানে মেয়েদের সুবিধা অসুবিধা নিয়ে আমাদের আলোচনার বিষয় সংসদে তুলে ধরান সেই হিসাবে যেটা বলা যে আমি দু হাজার ষোলোতে বিধানসভায় বিধায়িকা হিসাবে ছিলাম আমাদের এখানকার যে সরকার তৃণমূল সরকার সেই সরকারের সময় আমি একজন নির্বাচিত প্রতিনিধি একজন মহিলা এবং এসি অংশের সেখানে কাজ করতে গিয়ে বাধার যে সৃষ্টি এই তৃণমূল সরকারের প্রশাসন থেকে শুরু করে লোকজনেদের আমরা যেটা বিধায়ক উন্নয়নে যে অর্থটা পেতাম সেটা আমাদের কিছু নিয়ম আছে নিয়মের মধ্যে কাজ করার সেখানেও পর্যন্ত একজন সিপিএমের বিধায়ক হিসাবে আমাকে কাজ করতে দেওয়া হতো না একমাত্র স্কুলের শিক্ষকরা তাদের উন্নয়নের কাজ ছাড়া পঞ্চায়েত পঞ্চায়েত সমিতিতে আমাদের টাকা খরচ করতে দেওয়া হয়নি সেই হিসাবে আমাদের বলার বিষয় যে আজকে যিনি লক্ষ্মীর ভাণ্ডার নিয়ে এত কথা বলছেন মেয়েদের কথা বলছেন আমরা যখন প্রচারে যাচ্ছি মেয়েরা কিন্তু তাদের নিরাপত্তার কথাটা বেশি করে বলতে চাইছে যে আমরা মুখে কথা বলতে পারছি না আমাদের ছেলে মেয়েদের চাকরি নাই আমাদের মেয়েদের চাকরি নাই এসএসসি বন্ধ আছে ব্রাহ্মণ সরকার চলে যাওয়ার পরে আমাদের কর্মসংস্থান কোথায় যে কর্মসংস্থানের কথা আজকে আমাদের এখানে বলা আছে যে মেয়েদের কর্মসংস্থানটা কোথায় আজ একশো দিনের কাজে আমাদের যে সমস্ত দিন মজুর মহিলারা কাজ করেন তারা কোথায় আছেন আমাদের রাজ্যে কাজ বন্ধ আছে আজ যে পরিযায়ী শ্রমিক যারা তারা কাজের জন্য বাইরে যাচ্ছে সেখানে মেয়েদেরকেও তাদের সাথে যেতে হচ্ছে গোটা ভারতবর্ষ জুড়ে আমাদের এই পরিস্থিতি আজকে আদিবাসী মহিলা বেশি বেশি করে আমাদের রাজ্যে ধর্ষিতা হচ্ছে এবং রাজ্যের বাইরেও আমরা অন্যান্য রাজ্যেও দলিত মেয়েদের উপরও যে অত্যাচার নিপীড়ন আমরা দেখতে পাচ্ছি সংখ্যালঘু মেয়ে তাদেরও রেহাই নেই আমরা বগডুইয়ের ঘটনা দেখেছি সেখানে জ্যান্ত শিশু কন্যা সহ পুড়িয়ে মারা হয়েছে না প্রশাসনের হেলদের সেখানে আমরা দেখতে পেয়েছি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী তিনি টাকার থলি নিয়ে গিয়ে চাপা দেওয়ার চেষ্টা করেছেন আজকে দাঁড়িয়ে একটাই বলার কথা যে আমরা মানুষও যাইছে সাংসদ হিসাবে আমাদেরকে নিয়ে যাওয়া সেখানে গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে ভোটের মধ্যে দিয়ে মানুষ যাতে বামপন্থী যে সমস্ত প্রার্থীরা আছেন মহিলা হিসাবে আমরা সেখানে গিয়ে যে সমস্ত নিচের স্তর থেকে মহিলাদের কর্মসংস্থান আত্মরক্ষা সম্মান অধিকার এইগুলো নিয়ে যেতে চায় এই নিয়ে আমাদের এখানে আলোচনা এবং সেখানে আমাদের যে তৃণমূল সরকার আছেন তিনি যেভাবে আর এস এসকে প্রসারিত করার চেষ্টা করছে এটাকে মনোবাদ সেখানে মাথা চাড়া দিচ্ছে এবং বিজেপি যেভাবে বিভ্রান্ত করছে মানুষকে নানাভাবে সেখানে এনআরসি এ যাই হোক আমাদের মহিলারাও সেখানে বিভ্রান্ত হওয়ার চেষ্টা করলেও আমরা সেই জায়গাতে নিজেদেরকে আস্থার মধ্যে নিয়ে যাওয়ার চেষ্টাটা আমরা করছি আমাদের এখানে যা যা আলোচনা হয়েছে সেইগুলো আমরা মানুষের সাথে থেকে নিয়ে যাওয়ার মানুষ যদি আমাদেরকে সংসদে পাঠান আমরা সেইগুলো নিয়ে আলোচনা রাখবো এবং লড়াই সংগ্রামের মধ্যে নিয়ে যেতে পারবো এটাই হচ্ছে আমাদের কথা আচ্ছা কমরেড জাহানারা খান আছেন এখন কমরেড জাহানারা খান আমি বলছি এরপর আপনাদের যা প্রশ্ন থাকবে সেই প্রশ্নের যা থাকবে তার কথা আমরা বলার চেষ্টা করব নমস্কার বাংলা নববর্ষের সকলকে প্রণাম ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি এবং তার সাথে সাথে আজকে আপনারা জানেন যে আমাদের ভীমরাও আম্বেদকারের জন্মদিন যিনি আমাদের ভারতবর্ষের সংবিধান রচনা করেছিলেন আজ সেই সংবিধান আজ প্রশ্নের চিহ্নের মুখে আছে তাই সংবিধান রক্ষার যে কাজ আমরা নিশ্চয়ই আগামী দিনে করবো এবং আজকে আমাদের যে আলোচনা আমাদের আমাদের সোনামনি এবং আমাদের শ্যামলি দি আপনাদের কাছে রেখেছে আমি দু চার কথা বলতে চাই আহ দু হাজার পরিবর্তনের পরে বিধায়ক হওয়ার সুযোগ পেয়েছিলাম মানুষের মানুষের আশীর্বাদে সেই যে বিধানসভাটাকে দেখেছিলাম আপনারা অনেক সাংবাদিক আছেন জানেন প্রথমেই আমরা প্রতিবাদ করেছিলাম যে গোটা রাজ্য জুড়ে যেভাবে উপর যে অত্যাচার হচ্ছে ঘটনা প্রথম যখন আমরা বিধানসভাতে তুলেছিলাম তখন বলেছিল ছোট্ট ঘটনা সাজানো ঘটনা আজ গোটা রাজ্যবাসী দেখছে যে গোটা রাজ্যের বুকে কিভাবে নারীদের উপর অত্যাচার হচ্ছে আমরা দেখেছিলাম আমাদের নিরাপদ সর্দার সন্দেশ খালি নিয়ে বলতে বলার সময় যখন তিনি বলতে উঠেছিলেন এই শুভেন্দু অধিকারী তখন দিদির প্রিয় ছাত্র ছিলেন এই সোনালী অধিকারী এরা সবাই ছিলেন এবং সোনালি গুহ সর তারা বলতে দেননি স্পিকারকে বলে মাইক অফ করে দিয়েছিলেন আজ আমি তা বলছি না আপনারা বিধানসভা রেকর্ড যদি খুঁজে পান আপনারা পেয়ে যাবেন এগুলো তো সবাই জানে আজ সে কটা যে কথা নিরাপদ সর্দার বলতে চেয়েছিলেন আজ সে মানুষ প্রতি পদে বুঝতে পারছেন যে ওখানে কি হচ্ছে আমরা আপনাদের কাছে বলতে চাইছি গোটা রাজ্য জুড়ে যে খাদ্যের দুর্নীতি হচ্ছে আমি বিধানসভাতে আটার প্যাকেট নিয়ে এসে প্রমাণ করে দেখিয়েছিলাম যেটা আমাদের ওখানে আমরা দিয়েছিলাম নাইনটি পার্সেন্ট ভুসি আর দশ পার্সেন্ট আটা মানুষকে জনগণকে খাইয়ে বোকা বানাচ্ছে সেই আটার প্যাকেটের রিপোর্ট বিধানসভাতে আর পেশ করতে পারেনি গোটা রাজ্যের নারী নির্যাতনের ব্যাপারে যখন বিধানসভাতে তুলেছিলাম এই মেমারির মহিলা বিধায়ক আমাকে কটুক্তি করেছিল যা পেপারের মাধ্যমে সবাই জানেন আজ তো মানুষ গোটা মানুষ বুঝছে যে যারা বদলা নয় বদল চায় বলে যারা এসেছিল তারা কিভাবে আজ আমরা বিধানসভায় শূন্য ঠিক কথা পঞ্চায়েতে শূন্য ঠিক কথা কিন্তু আজ দুর্নীতিটা কোন পর্যায়ে পৌঁছেছে আজ আমরা নেই বলেই এই দুর্নীতি আমরা আপনাদের কাছে বলতে চাইছি সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট দু হাজার পরে যে এলেন দশ বছরের মধ্যে গোটা দেশটাকে যেভাবে বিভক্ত করছেন মেরুকরণ করছেন আদিবাসীদের উপর সংখ্যালঘুর উপর যে ধরনের অত্যাচার করছেন তার বিরুদ্ধে আমাদের সকলকে রুখে দাঁড়াতে হবে এবং আমরা যদি আগামী দিনে সংসদে জিততে পারি আমরা কি করব সেটা আমাদের নেতৃত্ব আপনাদের কাছে বলেছে আমরা যদি আগামী দিন আমরা আসি আমরা মানুষের স্বার্থে মহিলাদের স্বার্থে কি করবো সেটা আপনাদের কাছে খোলা কাগজের মতো দেওয়া হয়েছে আমরা ভুলিনি সরকার সংখ্যালঘু কাজ আগে নিয়ে দু হাজার ছিয়ানব্বই সালে জানেন মহিলা সংখ্যালঘু কমিশন গঠন করেছিলেন এবং সেই সময় যা মাদ্রাসা তৈরি হয়েছিল দিদি যখন এলেন তো বললেন দশ হাজার মাদ্রাসা তৈরি করব দশ হাজারের মধ্যে দুশো পঁয়ত্রিশটা আনঅর্গানাইজেশন মাদ্রাসা যাদের টাকা পয়সা কিছু দিবে না সেটা উনি করেছেন উনষাটটা মার্কেটিং হাব যার মধ্যে ছাপ্পান্ন হাজার ছেলে কাজ করবে একটাও কিছু হয়নি সংখ্যালঘুদের মধ্যে ভাওতা দিয়েছেন আপনারা এই দুদিন আগে ঈদ পরব গেল আপনারা দেখেছেন রেড রোডে নামাজে উনি যান প্রত্যেকবারে এবারে নামাজে কি উনি বলেছেন যে তৃণমূল কংগ্রেস এবং বামপন্থীদের যাতে কোনো ভোট না পায় বিজেপি না ভোট পায় একটা ঈদের নামাজে শুভেচ্ছা দিতে যাচ্ছেন সেখানে উনি রাজনীতি করছেন অনেক ইমামের বিরোধিতা করেছেন যে এটা হওয়া উচিত না কিন্তু দিদি এই সব কাজগুলো করে যাচ্ছেন আমরা আপনাদের মাধ্যমে এটাই বলতে চাইছি যে ভবিষ্যতে যদি আমরা আসি আমরা যদি জিততে পারি মানুষের আশীর্বাদ নিয়ে তাহলে আমরা আমাদের যে কর্মসূচি আমরা বলেছি আমরা সে কাজ করার চেষ্টা করব এবং আগামী দিনে আমাদের মানুষের যে ভালোবাসা সবাই চাইছে লাল আবার ফিরে আসুন লালকে সবাই দেখতে চাইছে আশা রাখি আপনাদের মাধ্যমে জনগণকে পুনরায় আমাদের নতুন বছরের বাংলা নববর্ষের শুভেচ্ছা জানিয়ে আমার কথা শেষ করছি নমস্কার